करतंगेज तौर पर मुतदा ओपोजिशन की जानब से इमरान खान हुकूमत को लाहक धमकियों पर पाकिस्तान इस बार फिर खबरों में है मीशत की दवालियापन तुर्की और मलेशिया के मुकम्मल तौर पर इस्लाम पसंदाना एजेंडे पर पूरा उतरना हालिया दहशतगर्दी और चार्ली चारलीप्दी कार्टून मामलों पर फ्रांस के साथ होने वाला नतीजा और फाइनेंशियल एक्शन टास्क फोर्स की ग्रे लिस्ट में उसकी बरकरारी के साथ ये सब गैर यकीनी और मायूसी का आलम पैदा कर रहे हैं मुख्तलिफ शहरों में पाकिस्तानी डेमोक्रेटिक मूवमेंट पी डी एम के बैनर तले बड़े मुजाहरे हुए हैं पी डी एम ग्यारह पार्टी की जमात है इसका मकसद ये है कि इमरान खान की पाकिस्तान तहरीक इंसाफ पी टी आई की हुक्मरानी से पाकिस्तान को छुटकारा दिलाना है जिसे दो हज़ार अठारह में पाक फौज ने अपनी मदद से हुकूमत में लाया था उन्नीस सौ सतर में जुल्फिकार अली भुट्टो की हुकूमत का तख्ता उलटने के बाद से ताकतवर पाक फौज ने सिविल सोसाइटी और मीडिया को मज़ीद कमज़ोर करने को यकीनी बनाया है ताकि अवामी सड़कों पर होने वाले बगावतों के इम्कान को ख़त्म किया जा सके ओपोजिशन का यह फ़ायदा है कि मीषत के नागवार हालत है और यह हकीकत भी है कि इमरान खान और आर्मी को इस बारे में क्या करना है इसका उन्हें थोड़ा सा भी तजुर्बा नहीं है दिवालिया दीवार मीशत वाली कॉम पर बराह रास्त हुकूमत करने के लिए फ़ौज का कोई मंसूबा नहीं हो सकता है जनरल बाजवा की सरबराही में पाक फ़ौज माजी की तरह जहानत से भरपूर नहीं दिखाई देती है यह ऐसे वक्त में है कि हिंदुस्तान को अपने निगरानी मामूल से ज़्यादा बुलंद करने की ज़रूरत है पाकिस्तान आज़ादाना जवाल में हमेशा गैर मतव और इस तरह ख़तरनाक होता है